नमस्कार साथियों, गुड मॉर्निंग। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करते होंगे कि आप अच्छे होंगे। आप सभी को प्रजापति हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर सौगनी पंडित, मरवन प्रखंड, मुजफ्फरपुर, बिहार। दोस्तों, मैं सीसीएस हूं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अस्थमा के विषय में, दमा के विषय में, कि दमा किसे कहते हैं, दमा होने का क्या क्या कारण होता है, कौन सा चीज़ जो हम लोग लेते हैं ज़्यादा मात्रा में उससे दमा होता है। दमा बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और इसके बारे में आप बने रहें और शुरू से अंत तक ज़रूर इस वीडियोस को देखें, ताकि यह कॉन्सेप्ट आपको समझ में आएगा और आप जान पाएंगे दमा के विषय में। तो दोस्तों, जो नए हैं, जो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, उनसे मेरा निवेदन है कि मेरा प्रजापति हेल्थ केयर चैनल है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों, आप जानते हैं, आपका मित्र जानेंगे हेल्थ से रिलेटेड वीडियोज़, उन्हें भी ज्ञान मिलेगा, वो भी आप जान पाएंगे। तो अस्थमा बात कर रहे थे। अस्थमा अस्थमा का मतलब होता है दमा। दोस्तों, जैसे ही लोग अस्थमा के बारे में सुनता है, दमा के बारे में सुनता है, लोग डर जाते हैं, लोग भयभीत हो जाते हैं। क्योंकि आप जानते हैं, पुराना कहावत है कि दमा यानी दम लेकर के ही जाएगा। ये आप सुने होंगे, आपके पुराने लोग आपको कहते हैं कि दम्मा मतलब दम लेकर के ही जाएगा। रियली में ये दम्मा आपको ठीक नहीं होता है। दम्मा कभी ठीक नहीं होता है। उसको रिलीफ के लिए आप उसको दवाई से या आप खान पान से उसमें आप बचाव कर सकते हैं, प्रिवेंशन कर सकते हैं, रोकथाम कर सकते हैं। हाँ, अगर शुरुआती दौर में अगर आपको इस ढंग से कोई एलर्जी हुआ, एलर्जी एलर्जी भी दोस्तों आपका ठीक जल्दी नहीं होता है, उसमें लंबा वक्त लगता है। कभी कभी तो आपको सब दिन दवाई खाना पड़ता है। तो दम जो फूलता है, वह उसका मुख्य कारण है कि हम लोग क्या करते हैं, हम लोग जब सांस लेते हैं तो सांस लेने के बाद हमारे नोजल कैविटी से होते हुए नोज हो गया, फेरिंग्स हो गया, लैरिंग्स हो गया, ट्रेकिया हो गया, ब्रोंकिल हो गया, ब्रोंकोलस हो गया, आर्ट्रिया हुआ, एल्वियोलाई हुआ, उसके बैलेंस, यानी इतना माध्यम से क्रॉस करने के बाद ऑक्सीजन यानी सांस यानी हवा हमारे फेफड़ों तक जाता है। तो जब सांस हम लेते हैं तो सांस की नली में एक श्लेष्मिक झिल्ली होता है, उसमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, उसमें सूजन हो जाता है, या यूँ कहें तो वह सिकुड़ जाता है। और खास करके ठंडे के दिनों में ज़्यादातर देखना होता है, ठंड लगने के कारण होता है। ऐसे किसी भी समय किसी भी उम्र में किसी को भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर ठंडे के दिनों में आपका कंप्लेन मिलता है, शिकायत हम लोगों को मिलता है कि सर दम फूल रहा है। तो आपका जो है सांस नली में क्या होता है, सूजन हो जाता है। सूजन होने के कारण वह सिकुड़ भी जाता है। सिकुड़ने से उनको पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन फेफड़े तक नहीं जाता है। तो उस ऑक्सीजन को पूर्ति करने के लिए, उस ऑक्सीजन को बॉडी मेंटेन करने के लिए लंबा लंबा लोग सांस लेता है, जिसको हम लोग दमा कहते हैं। इसमें हो सकता है निमोनिया के वजह से भी हो जाता है, सीओपीडी के वजह से भी आपको होता है, एलर्जी के वजह से भी होता है। बहुत सारे कॉजेज हैं, बहुत सारा कारण है। तो दोस्तों, बच्चों में जो होता है निमोनिया, बच्चों में हो जाता है, वो इन्फेक्शन के कारण दम फूलता है बच्चों में। तो निमोनिया होता है बच्चों में, तो वो आपका जन्म से लेकर के यानी 2 महीना 3 महीना के बाद 6 महीना जब इसे इन्फेक्शन लगता है, उससे लेकर के 5 साल तक ले बच्चे को थोड़ा परेशानी करता है, बट वह धीरे धीरे प्रॉपर तरीक़ा से ठीक हो जाता है। बट ये जो बीमारी है दमा, आप पहले देखते थे ज़्यादातर ओल्ड एज वाले लोगों को होता था, 50 साल 60 साल 70 साल वाले लोगों को दम फूलता था। लेकिन अभी जो ये आपका जो दमा का जो बीमारी चला हुआ है और दमा का जो बीमारी हो रहा है, यह किसी भी एज में किसी भी लोगों को हो रहा है। इसका मेन कॉजेज क्या है, मेन कारण क्या है? मेन कॉजेज है कि इसमें आपको आपका जो वातावरण है वो प्रदूषित है। आप स्मोकिंग करते हैं, धूम्रपान करते हैं आप, इसके साथ साथ आप आप नशा करते हैं, आपके बॉडी में इम्यूनिटी पावर कम है,
दोस्तों दम फूलने का और भी कारण होता है, जैसे आपका ब्लड में जो सेल होता है, ब्लड का सेल होता है उसके कमी से होता है, एनीमिया से होता है, कमजोरी से होता है ना। ब्लड की कमी आपके बॉडी में है, उससे भी आपको दम फूलता है, तो बट उसका इलाज अलग है, वो आपको ठीक हो जाता है। इसके साथ साथ बात करो एलर्जी। एलर्जी दोस्तों एक ऐसा रोग है जो एक बार पकड़ लेता है तो वह जाता नहीं है जल्दी, वो लंबा वक्त लेता है। कभी कभी तो एलर्जी हुआ, दवाई खाएं, कुछ दिनों के लिए हुआ, आप प्रॉपर तरीक़ा से आप मेंटेन किए, वेल मेंटेन में रहें, आप दवाई खाएं, दवाई आपको खाएं, ठीक हो गया। लेकिन किसी किसी को एलर्जी है जो एक बार पकड़ लिया तो उसको लंबा समय ले, दवाई खाते खाते पता चलेगा कि वो खाते खाते अपने आप को चल दिया। तो ये सब जो है मेन रीज़न होता है, इस सब का मेन रीज़न होता है आपका प्रदूषण है, प्रदूषित धुआं होता है ना। सीओपीडी एक ऐसा रोग है, सांस का बीमारी सीओपीडी एक ऐसा रोग है, विश्व में हर चौथा व्यक्ति हर चौथा आदमी मृत्यु का कारण आपका सीओपीडी है। तो सीओपीडी का मतलब होता है कॉनरीज ऑब्जर्वेटिव पल्मोनरी डिसऑर्डर, ये होता है। तो इसमें क्या होता है, कुछ लोग हैं जो आपको सांस लेने का एक माध्यम है नोज, नाक, नाक द्वारा आप सांस लेते हैं, क्या होता है आपको फिल्टर होता है, आपका फिल्टर होने के बाद ही ऑक्सीजन आपके बॉडी में और फेफड़ों तक जाता है। बट मुंह द्वारा जो सांस लेते हैं वो फिल्टर नहीं हो पाता है, जिससे कारण आपका ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड दोनों मिक्स होकर के आपके फेफड़ों में जाता है, जिसके कारण उसका बैलेंस बिगड़ जाता है और वो परेशानी का कारण होता है। तो दोस्तों कभी भी आप सांस लें तो आप नाक द्वारा सांस लें, मुंह द्वारा सांस आपको नहीं लेना है। चौथा बात क्या है कि आपका जब जो सांस फूलता है, दम जो फूलने का जो बीमारी है, ये इसमें क्या है, ब्रोंको डायलेटर है, ब्रोंकोलस को डायलेट किया जाता है। उसमें क्या होता है कि इसमें आपको या तो उसमें फर्स्ट होता है जो कि आपको इसमें राहत के लिए, रिलीफ के लिए आप इन्हेलर के रूप में देते हैं। कंट्रोल के लिए क्या होता है, कंट्रोल के लिए आप देते हैं, आपको ब्रोंकोडायलेटर के रूप में दवाई देते हैं, जैसे आपको साल्बुटामोल देते हैं, लिवोसाल्बुटामोल देते हैं, टर्बुटालिन मिले देते हैं, थियोफाइलिन, इटोफाइलिन बहुत सारा है, स्टेरॉयड देते हैं, जिससे कि उसको राहत मिलता है, उसको कंट्रोल में आता है। बट इन्हेलर द बेस्ट चॉइस ऑफ ट्रीटमेंट ऑफ अस्थमा जो है आपका क्या है, इन्हेलर होता है। इन्हेलर इज द बेस्ट चॉइस ऑफ अस्थमा ट्रीटमेंट ऑफ द अस्थमा। तो इन्हेलर क्या होता है, आपको डायरेक्ट आपके बॉडी को, आपके लंग्स को, आपको फेफड़े को में राहत देता है, रिलीफ देता है। बट जो आप कंट्रोल के लिए जो दवाई देते हैं, जो ब्रोंकोडायलेटर तो वो आपके माउथ के द्वारा ओरल कैविटी से आप जो देते हैं दवाइयाँ, उसका साइड इफेक्ट आपको बॉडी को मिलता है। चूँकि बॉडी को मिलता है वो रिलीफ, उसे राहत मिलेगा, ठीक है, कंट्रोल रहेगा। लेकिन सबसे ज़्यादा द बेस्ट चॉइस ऑफ ट्रीटमेंट ऑफ द आस्थमा के लिए इन्हेलर सबसे बेस्ट आपका इलाज है, आपको रिलीफ के लिए बहुत बेस्ट है। उसमें आप डस्ट से बनिए, उससे बचाव के लिए क्या होता है, आपको अपने आप को मोटापा अगर है तो मोटापा को कम कीजिए, वेट लॉस कीजिए। उसके बाद आप प्रिजर्वेटिव आइटम, जो डिब्बा बंद जो आपका खाना है, पैकिंग आइटम जो खाना है, उस खाना को नहीं खाइए, ठंड से बचिए, ठंडा सामानों को मत खाइए, ठीक है। हमेशा जो है आप वेल मेंटेन में आप रहिए, वेल मेंटेन में रहिए, अपने आप को ठंडा के दिनों में आप बाहर नहीं निकालिए। अपना ठंडा से आपको कैसे बचना है, इस बात को आपको प्रॉपर तरीक़ा से आपको ध्यान में रखना है। दोस्तों आप सभी सुनते होंगे कि आपको अगर निमोनिया हो जाता है तो निमोनिया में क्या होता है कि बच्चे में, ज़्यादातर बच्चों में निमोनिया हो जाता है तो क्या होता है, उसको ये लगाया जाता है, क्या कहा जाता है, ये भाप भाप लगाया जाता है, निमुलाइज किया जाता है, निमुलाइज किया जाता है। निमुलाइज में क्या होता है, आप उसको जो उससे ग्रसित है
वो ब्रोंकोडायलेटर दवाई होता है। वो सांस के नली जो बैठा हुआ है, जो दिक्कत हो रही है सांस लेने में, या उसको मुकस जम गया, इसमें मुकस जम गया जिसे सांस लेने, उसको फ्री करता है, जिससे बच्चा लंबा लंबा सांस लेता है और वो बच्चा ठीक होता है। तो निमुलाइजर क्या होता है, आपके मुकस को जो जाम हो गया है उसको रिमूव करता है, फ्री करता है, और बच्चे सांस अपना अच्छा से सांस लेते हैं। तो दूसरा सबसे बड़ा कारण है कि आपको कुछ ऐसा चीज़ है जो आप नियमित डॉक्टर का आप प्रिस्क्रिप्शन का प्रॉपर तरीका से आप नहीं चलते हैं, जिससे कारण आपका जो परेशानी है आपको रह जाता है। इसलिए इसको कभी भी इस चीज़ को अवॉइड नहीं कीजिए। और जो भी दवाई आपको ट्रीटमेंट का जो लाइनअप है, अपना ड्रग ऑफ चॉइस अपना होता है, ट्रीटमेंट का लाइन अलग अलग लोग अलग तरीका से करते हैं, अदर कंपनी का लेते हैं, उससे आपको कोई दिक्कत नहीं, ठीक सभी से होगा। थोड़ा समय लेता है, थोड़ा वक्त लेता है, लेकिन आपको ठीक रहेगा। आप अगर शहर में जा रहे हैं तो आप हमेशा मास्क का इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि आप जानते हैं कि मुजफ्फरपुर शहर से कितना आपको पोल्यूटेड शहर हो गया है। आप देख सकते हैं, उसमें पेपर में आने स्रोतों से आप जान सकते हैं। तो इसमें क्या होता है कि आपको मास्क का इस्तेमाल कीजिए, आप प्रॉपर तरीक़ा से आप उसको बचिए, मिट्टी धूल कण से आप बचिएगा, जिससे कि आपको सांस का बीमारी नहीं हो। इसके साथ साथ दोस्तों बात करें कि अस्थमा अगर किसी को अगर हो जाता है तो उसमें कुछ अस्थमा होता है जो जेनेटिक होता है, वंशानुगत होता है। तो वंशानुगत में तो आप कुछ नहीं कर सकते हैं, बशर्ते कि आपको उसमें जो प्रोटोकॉल है, इलाज का जो प्रोटोकॉल है उसको आपको सेवन करना ही पड़ेगा, जिससे कि आप उससे आप बच सकते हैं। इसके साथ साथ जो आप देखते होइएगा कि फिल्म में देखते होइएगा, हीरो का माताजी या हीरोइन की माताजी को पिताजी को सांस फूल रहा है, दम फूल रहा है, इन्हेलर ले रहे हैं, लेते लेते मर गए, तो मर गए, डेथ कर गए। तो ये सब फिल्मों में देखते हैं। तो आपको इसमें क्या होता है कि लोग जो है आपका लोग जो है से कि इन्हेलर, चूँकि ये जो अस्थमा है आपको ठीक नहीं होता। हमने शुरू में बात किए हैं कि दम्मा यानी दम लेकर के ही जाता है, चूँकि यह दम्मा सुनी करके काफ़ी मतलब काफ़ी भयावह शब्द है, जो सुनने के बाद अपने आप को लगता है कि ये बहुत खतरनाक रोग है, रियली में खतरनाक है। इसके साथ साथ आप दोस्तों अभी कभी आप सुने हैं कि किसी को डायबिटीज अगर हो गया है तो वो परमानेंटली दवाई खाता है, किसी को हाइपोटेंशन हो गया है तो परमानेंटली दवाई खाना पड़ता है, किसी को थायराइड हो गया, हाइपोथायरिज्म थायराइड हो गया, उसको आपको दवाई खाना पड़ेगा, हाइपर हो जो भी रहे आपको दवाई लेना पड़ता है। तो ठीक वैसे ही अस्थमा में भी आपको हमेशा दवाई लेना पड़ेगा, हमेशा दवाई खाते रहना पड़ेगा। यह एक ऐसा उन लोगों की अपेक्षा में ये तो बहुत ही खतरनाक है, क्योंकि आपको ठीक से आपको जीना मुश्किल कर देता है। इसीलिए आपको इसमें लापरवाही नहीं कीजिए। हाँ, मेंटेन में क्या करें अपने आप को, जिससे कि आपको राहत मिले, आपको ठीक रहे। तो दोस्तों जानिए, पहले तो बनिए सांस किसे कहते हैं, है ना। इंस्पायरेशन यानी सांस लेना और एक्सपायरेशन इसको टू रेस्पायरेशन, यानी इंस्पायरेशन रेस्पायरेशन इक्वल टू इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन, यानी इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन इक्वल टू रेस्पायरेशन। सांस लेना और सांस छोड़ने की प्रक्रिया को आपका श्वसन कहलाता है ना। सांस लेने की प्रक्रिया को श्वसन कहलाता है। इसके साथ साथ दोस्तों सांस के दोस्तों माउथ नाक द्वारा जो हम लोग सांस लेते हैं तो इसमें क्या होता है, इसमें एक तरह का मुकस होता है। अगर बैक्टीरिया अगर इसमें इंटर करना चाहेगा, प्रवेश करना चाहेगा, क्या होगा, उसमें मुकस चिपचिपा होता है जिसमें जाके सट जाएगा। देखिएगा कि खूब आपका नाक को नुसेगा, खूब इचिंग होगा, आपको छींक आएगा। छींक होने के माध्यम से जब तक ले वो बाहर नहीं होगा तब तक ले बॉडी आपको छींक करेगा। 2 बार में नहीं होगा, 3 बार में करेगा। यह एक स्वाभाविक प्रक्रिया है, यह बॉडी का अपना डिफेंस है कि कैसे बॉडी को अपना प्रोटेक्ट करे, कैसे अपने बॉडी को रक्षा करे। हम अब बात करें कि इसमें हम कैसे इम्प्रूव करें, कैसे सुधार करें, कैसे अपने आप को अस्थमा से बचें। उसके लिए दोस्तों हम बात करेंगे कि आप
सबसे पहले आप स्मोकिंग करते हैं तो स्मोकिंग को छोड़ दीजिए, यानी धूम्रपान को छोड़ दीजिए। दोस्तों जो स्मोकर होता है, पीने वाले को एक्टिव स्मोकर कहा जाता है। जो बीड़ी सिगरेट पीते हैं तो वह एक्टिव स्मोकर हुआ। आज जो बीड़ी सिगरेट को सूंघते हैं वह पैसिव स्मोकर हुआ, पैसिव स्मोकर हुआ। तो सूंघने पीने वाले से ज़्यादा खतरनाक सूंघने वाले को होता है, सबसे ज़्यादा नुकसान सूंघने वाले को होता है। ठीक है। उसके साथ साथ दोस्तों बात करें, अगर अगर कोई महिला, घर की महिला, दादी हुई, जो भी रहे रिश्ता से, आप वो अगर पीता है, अगर गर्भवती माँ उसके साथ में रहती है, तो उससे बच्चे को भी बीमारी होने का, दम फूलने का, बीमारी का खतरा बना हुआ रहता है। तो उसको भी आपको इसको ध्यान में रखना है। तो आपको हम बता रहे थे बचाव के लिए क्या करें, तो बचाने के लिए इसमें क्या करते हैं, हाँ, इसके टेस्ट के बारे में बतला देते हैं। तो टेस्ट में क्या होता है, ब्रोंकोस्कोपी जिसका जांच होता है, ब्रोंकोस्कोपी जांच होता है, उसमें आपका जिसका होता है पीएफटी टेस्ट होता है, पल्मोनरी फंक्शन जो होता है टेस्ट होता है, उससे पता चलता है पल्मोनरी आपका क्या स्थिति है। उसके बाद आपको सीबीसी जांच होता है, एक्सरे वगैरह होता है, उससे सब को देखा जाता है कि क्या है नहीं है। तो इसके साथ साथ तो जो आपका जो ब्रोंकोस्कोपक होता है, उसमें एक तरह का लेंस होता है जिसमें आपको आपको सांस के नली को देखा जाता है, उसमें कि कहीं कोई मस्सा तो नहीं है, जैसे रास्ता तो छोटा नहीं है, या कहीं सूजन तो नहीं है, या कोई इन्फेक्शन तो नहीं है, यह चीज़ आपको देखा जाता है। एक्सरे से भी आपको पता चल जाता है लंग्स का क्या कंडीशन कहता है। सीबीसी जांच होता है, उसमें भी कोई इन्फेक्शन है और टोटल काउंट आपका बढ़ जाएगा, इस्नोफिल्स बढ़ जाएगा। बहुत सारा हीमोग्लोबिन कम है तो हीमोग्लोबिन बतलाएगा कि हीमोग्लोबिन कम है। आरबीसी कितना होता है, तो आरबीसी 4 से 6 होता है, उसमें भी आपका कम रहेगा तो बतलाएगा। न्यूट्रोफिल्स, टोटल काउंट्स। दोस्तों पिछले वीडियो में मैंने सीबीसी के बारे में मैंने बात किया था, सीबीसी का क्या, टेस्ट कराने से क्या क्या आपको जानकारी मिलता है, टोटल बतलाया था। ठीक है। तो आपको वह जांच होता है, जांच से आपको पता चल जाता है कि आपका कहाँ क्या गड़बड़ी है, डॉक्टर आपको दवाई चलते हैं। एक बार पुनः मैं दोस्तों बात करूँगा कि पहले पहले तो आप जान ले कि इसमें बचाव के लिए हम क्या करें। तो इसमें बचाव के लिए आपको करना क्या है कि आपको प्रॉपर हाइजीन मेंटेन कीजिए। आप कहीं भी आप जाते हैं, घनी आबादी है, पोल्यूटेड शहर है, पोल्यूटेड जगह है, वहाँ पर ही हमेशा मास्क का यूज। दोस्तों कोरोना हम लोगों को सिखा दिया था कि मास्क कितना फ़ायदेमंद होता है और कितना अच्छा होता है। तो आप मास्क को लगाइए। तीसरा बात क्या है, आप स्मोकिंग करते हैं तो स्मोकिंग छोड़ दीजिए। चौथा हो गया, आप दारू शराब पीते हैं तो उसको अवॉइड कीजिए। पाँचवा होता है, आप मोटापा को घटाइए, वज़न को लॉस कीजिए। छठा होता है कि आप नियमित एक्सरसाइज कीजिए, नियमित आप व्यायाम कीजिए, कम से कम तो आधा घंटा आप करके कीजिए। छठा होता है ये जो प्रिजर्वेटिव आइटम होता है, डिब्बा बंद खाना होता है ना, उसको आप छोड़िए। अगर इतना सब फॉलो करते हैं तो निश्चित ही आपको उससे बच सकते हैं। ठीक है। और जेनेटिक होता है तो उसके तो हम बातें नहीं करेंगे। इसके साथ साथ अगर कोई तकलीफ़ हो तो सेल्फ मेडिकेशन नहीं ले करके, आप सिर्फ दवाई मार्केट से परचेज नहीं करके, आप किसी अच्छे विशेषज्ञ चिकित्सक से आप दिखवाएं, प्रॉपर इलाज कराएं। डॉक्टर आपको अगर दम फुल्ली का बीमारी है, काफ़ी पुराना है, क्रोनिक है, तो आपको पीएफटी टेस्ट होता है, पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट होता है। तो उस टेस्ट से आपको पता चल जाएगा कि पल्मोनरी का जो फंक्शन है वह क्या है, डिसऑर्डर है कि अच्छे हैं कि ख़राब है, क्या है, वह जांच में पता चल जाएगा। जब जांच में पता चल जाएगा तो डॉक्टर को इलाज करना बिल्कुल आसान हो जाएगा और आपका इलाज हो जाएगा। तो दोस्तों याद रखिए, द बेस्ट इन्हेलर इज़ द बेस्ट चॉइस ऑफ ट्रीटमेंट ऑफ द आस्थमा। इन्हेलर सबसे बेस्ट होता है। डायरेक्ट आपको लंग्स को चाहिए, लंग्स को आपको मिलेगा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन आपको फ्री होगा, आपका लंग्स के लेते हैं डायरेक्ट और आपको लंग्स में जाएगा और इससे आपको राहत मिलेगा। और ये जो दवाई हो गया जो कंट्रोल के लिए खाते हैं ये ज़रूरी है, लेकिन उससे कई गुना बेहतर आपका इन्हेलर होता है। तो दोस्तों मेरा वीडियो कैसा लगा इसे लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और शेयर कीजिए और साथ साथ सब्सक्राइब भी कीजिए।
और कमेंट्स करके आप हमें सुझाव दे सकते हैं दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, प्रणाम।